सन सूरज की सुनहरी रश्मियों में लिपटी वह बाढ़ जेबर खली रही। पहाड़ अपनी समूची सतह फैलाए हुए हाथी जैसी पीठ पर सूर्य को लाद लेने का उपक्रम कर रहे थे। साड़ी का गहरा हरापन सुनहले नारंगी बूटों को संभालता खड़ा था। सबसे पीछे खड़ा था उसका मन, जो उस वक्त उदास होना चाहता था। वह नहीं चाहती थी उदासी, वह नहीं चाहती थी उदासी। मन को संभाले समेटे वह खड़ी रही। शाम की रंगीन बूंदों के संग उसका चित्त भरम में डूबता उतराता रहा। वक्त डूबने उतराने के भरम के बीच बीतता रहा। स्वयं को निरपेक्ष भाव से निहारता उसका मन उसके संग खड़ा रहा। वह स्वयं के संग उसे चाहिए था। वक्त का दिया हुआ संग उसके मन उसके संग। विचारों की गंध के पीछे बढ़ने पर उबड़ खाबड़ धरती को समेटती घाटी सामने थी। घाट खंड के पांव पर लहराती बलखाती सड़क, दूर पहाड़ों पर श्यामलता की झाई और पहाड़ियों के पर्वतों के पीछे सूरज का पीला सुनहला था। अचानक क्षितिज पर स्थित दमकती अदृश्य लकीरें सूर्य के पथ संभालने में अति व्यस्त हो उठी। तभी शाम दौड़ती आई पीले पुष्प और लाल कलियों के मनके से लदी झाड़ियां, घास की परत के पीछे पसरी धरती, धुएं की लकीरों के मध्य बटा आसमान, सभी कुछ उसके करीब, कोई भी उसके करीब न था। संबंधित कविता है। यह कलकत्ते में होली के चौड़े जी जी शाम को सुबह की कविता सुनो। नहीं, ये मुझे लगा क्योंकि ये अलग अलग शहरों में शाम के समय ही लिखी गई कविताएं हैं, तो मुझे लगा कि मैं इसको पढ़ती हूँ। नदी तट की सांझ, यह कलकत्ते में हुगली के हुगली की छाती पर खड़े होकर जेटी के ऊपर नीचे से हुगली बहती हुई, सामने पूरा आसमान। नदी तट की सांझ आकाश को पूरा समेट लेती है। मुहाने पर टिकी सलेटी दीवार एकदम सपाट, जल की सतह जलीय अवयवों के बहुमंजिली चौकोर इमारत रचती है। इमारत के पीछे से स्लेज गाड़ियों की कतारें निकल पड़ती हैं, एक के पीछे एक। पहली गाड़ी को लंबी चोंच वाला हंस खींचता है, पीछे गोल गोल चलता हुआ सेंटीपेड। दूसरी गाड़ी को टिड्डियों की कतार खींच रही है। स्लेज गाड़ियों में बहुत कुछ लदा दिखता है। आकाशीय पथ पर गाड़ियां एक के पीछे एक। नदी के मुहाने पर जहाज कतार बांधे, जल की सतह पर अपने पेटे चिपकाए हुए प्रतीक्षारत। पसीने से चमकती देह लिए कुली आएंगे पंक्ति में, आगे बढ़ते काले कलूटे हुए, पीठ पर बोरियां बैग जूट लादे हुए। जेटी के पार आकाश पर लदेगा, जेटी के पार जहाज पर लदेगा सारा सामान। दूर देश को जाएंगे जहाज, आकाश भी उनके साथ साथ जाएगा, जल की सतह पर तैरता हुआ। बादल रह रह कर चमकती जल सतह में अपना मुंह निहारेंगे। स्वयं को संवारने के चक्कर में वे पीछे छूट जाएंगे। हड़बड़ाते बादलों को वहीं भीड़ की शक्ल में छोड़कर आकाश जहाजों के मस्तूल पर टिका हुआ आगे बढ़ेगा। छूट जाएगा नदी तट, कारखाना, खेत खलिहान, मजदूर, लकड़ी का पुल, पथरीला जेटी, पुल, घास और पुष्प अपनी स्थूलता के घेरे में। सूक्ष्मता को निरूपित करता हुआ आकाश चलेगा जहाज के संग, पृथ्वी के इस छोर से उस छोर। बहुत
गई है यह समुद्र के किनारे किसी और शहर में। आपके लिखने का समय शाम ही तो नहीं होता? नहीं, ये तीनों कविताएं मैंने जानबूझ के निकाली हैं। समुद्र के किनारे बनी चौड़ी सड़क पर चलते हुए कविता मेरे पास आई थी। समुद्र के किनारे, समुद्र के किनारे वे साथ साथ चलती हैं, उनके पीछे चलती है उनकी ऊँट। आकांक्षाएं इधर उधर डोलती हुई, मन यहाँ वहाँ ठिठकता हुआ। लड़की की निगाह में जादू की परछाई है, गुजरती हुई मर्सिडीज की कतार बैगों का लालित्य रचती है। किशोरी उस लालित्य की भंगिमा को निहारती हुई मोहित। स्त्री की नजरों में आकाश है, प्रगाढ़ नील आकाश। उस आकाश में हल्के उड़ते हुए बादल हैं, पल पल आकार बदलते हुए। आकाश स्त्री के शरीर के अंदर भी है। गृहाकाश, शरीराकाश और साक्ष्याकाश को निहारती माया लोक की तहों को भांपती हुई स्त्री हतप्रभ है। चार पैर उतरती हुई शाम में साथ चलते हैं, उनकी निगाहें एक दूसरे को बिना काटे, बिना छुए हुए एक साथ जमीनी वैभव और आकाशीय उद्भवों को करीब से देखती हैं। वे साथ चलती